तो दोस्तों ये है पपीज़ पार्ट 2। और अभी देखिए, अभी मैंने थोड़ा सा टाइम लगा दिया वीडियो बनाने में, तो अभी ये लोग थोड़ा दूर दूर भाग गए हैं। देखिए ये वाला हमेशा मेरे पास ही आ जाता है। आजा आजा, आ आ आ आ आ आजा, और तुरतुरे खिलाऊंगा, और तुरतुरे। कि ये दोनों कैसे खेल रहे हैं, ये दोनों ही खेल रहे हैं। कैसे डर रहे हैं। तो दोस्तों मैं वीडियो यहीं पे एंड कर रहा हूँ। लगता है कुत्ते मेरे पीछे पड़